हाय फ्रेंड्स एवरीबॉडी। मैं दोस्तों आज मैं चिड़ियाघर देखने के लिए जा रहा हूँ इंदौर के अंदर, और आप लोगों को भी दिखाना चाहता हूँ और मैं वहाँ से अपना ब्लॉग वीडियो शूट करके लाऊंगा। देखो अकेले में तो मज़ा नहीं आएगा, मैं भी चाहता हूँ कि आप लोगों को भी दिखा दूँ। और मेरे साथ में मेरा मित्र आया हुआ है कुलदीप आस्केल, हम दोनों साथ में आए हुए इंदौर के अंदर। ठीक है ना, लेट्स वीडियो स्टार्ट। Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste. हेलो दोस्तों, मैं फाइनली पहुंच चुका हूं अपने जू चिड़ियाघर। चलो आप लोगों को भी दिखाता हूं मैं। मैं आप लोगों को दिखाता हूँ जो अपनी लैंग्वेज में बोलते हैं सईड़िया। दोस्तों मैं कुछ चीज़ें अंदर दिखाने वाला हूँ, पता है क्या चीज़ है मुझे भी नहीं पता, मैं भी जा रहा हूँ। दो मुंह वाले सांप मलुंडा। जितनी भी लंबी है
हाय फ्रेंड्स, कैसे हो सभी। और दोस्तों यदि मेरे चैनल पे नया आए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और प्लस बेल आइकन घंटी भी बजा देना, ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपके तक पहुंच जाए। और दोस्तों मैं आप लोगों के लिए ऐसा ही वीडियो लाते रहूँगा। और दिल से तहे दिल से धन्यवाद। थैंक यू सो मच।